अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, चावल की फसल साड़ी पक के तैयार हो गई है तो यदि असी कटाई कर रहे हैं। कुछ असी कटाई कर ली है तो कुछ कर रहे हैं कटाई। तो मैं क्या क्यों ना दोस्तों नाल शेयर की जाए। कटाई हो गई है सारी फसल की तो बाकी काम जो 2-3 दिनों तो बाद सुक जाएगी तो फिर इनू किया जाएगा। सारा प्रोसैस तुहाडे नाल शेयर किया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये फसल असी वड्डी ही ते इनू कुछ दिन वास्ते सुकन वास्ते छड्डिया ही ताकि यह सुक जाए तो यह जिहड़ा ने पराली जिन्हों कहते हैं जानवरों के चारे के काम आती है, जानवरों चारन वास्ते। तो ये सुक गई है बिल्कुल। अज असी इहदे मजूले बनांगे ताकि फंडन दे विच जिहड़ा ने आसानी होएगी। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। ऐसे तो खेत के मजूले बन लाँगे। इन्होंने पंजाबी च मजूले कहते हैं। मजूले इन्हों का फायदा है कि ये आसानी जड़ियाँ ने मूंजी जड़ियाँ ने चावल जोड़े ने आसानी झाड़े जाते हैं। दोस्तों मजूले साढ़े सारे खेत के बज गए हैं। हुण असीं इहनूं जिहड़ा ना सारी नूं एक जगह पर इकट्ठा करके तो फिर इहनूं असीं फंडांगे। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम।
ਦੋਸਤੋ ਡਰਮ ਅਸੀਂ ਰੱਖ ਲਿਆ ਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਮੂੰਜੀ ਦੀ ਫੰਡਾਈ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਹਾਂ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿਰ ਰਹਿਮਾਨਿਰ ਰਹੀਮ। देखो ना ड्रम की मदद नाल जेहड़े दाने ने दाने जिन्नी जोर नाल ते ड्रम दे वजेगी दाने जेहड़े ने ऑटोमैटिक जेहड़े ने अलहदा हो जाएंगे। यह जिहड़ी है जानवरां दे चारे दे कम्म होगी।